गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं लेके आया हूँ एक बहुत धमाकेदार एक एम्पलीफायर जो आप लोगों को एक दिखाने वाला हूँ। 44 और 40 का डबल आईसी का, फिर 150 वाट का एक बहुत मस्त वाला एम्पलीफायर। देखो, ये हमारा ओपन हो गया। अभी इसमें क्या क्या है देखते हैं। अभी ये हमारा रिमोट आ गया। अभी ये पैकेट पूरा खोल लेते हैं। अभी देखते हैं। हाँ, ये देखो पूरा क्या क्या फीचर्स है इसमें। देखो, ये एफएम का वायर है। अभी ये देखो क्या क्या है। ये स्पीकर का वायर सेटअप करने के लिए है। 4 स्पीकर एक साथ सेट कर सकते हैं। और ये डीसी के लिए, और ये टीवी वगैरह कुछ भी सेटअप करना है तो उधर के लिए। चलो नेक्स्ट देखते हैं। ये डिस्प्ले है हमारा। ये बेस, ट्रैवल और ऑडियो का है। चलो इसको देखते हैं ऑन करके। हाँ देखो, अभी ऑन हो गया है हमारा। अभी इसमें स्पीकर को सेटअप करके देखते हैं। अभी मेरे पास 2 स्पीकर है। वो 8 इंची का है। अभी वो अभी दोनों एक साथ सेटअप करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। एक हो गया। अभी और कर लेता हूँ। दोनों का सेटअप हो गया। अभी ऑन करके देखते हैं। ये देखो, अभी तक डिस्प्ले में लाइट ऑन नहीं हुआ, क्योंकि इसमें और एक सेटिंग्स है जो ऑन करने के लिए दूसरा स्विच है। अभी देखो अच्छे से पूरा डिस्प्ले ऑन नहीं हुआ अभी तक। हाँ देखो, अभी ऑन हो गया। Bluetooth mode. Paired.